अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि डीवीआर में हार्ड डिस्क किस तरह लगाते हैं। ये मेरे पास दावा का 4 चैनल डीवीआर है। इसमें अब मैं ये हार्ड ड्राइव लगाऊंगा जो सैमसंग का 500 GB हार्ड ड्राइव है। डीवीआर के साथ अपना इंस्टॉलेशन गाइड भी आता है, आप इस वीडियो में देख सकते हैं। ये सैमसंग का 500 GB हार्ड ड्राइव है। इसमें अब 2 कनेक्शन लगेंगे, एक डेटा का होगा और एक पावर का। इसके साथ 2 किस्म के केबल आते हैं। ये केबल डेटा के लिए यूज़ होता है। इसके ज़रिए हम हार्ड ड्राइव को डीवीआर के साथ कनेक्ट करेंगे। ये केबल हार्ड ड्राइव को पावर देने के लिए है। डीवीआर में भी 2 स्लॉट्स होते हैं, एक पावर के और एक डेटा केबल के। ये स्लॉट पावर के लिए यूज़ होता है। ये डेटा केबल है तो इसको हम डेटा स्लॉट में डाल देंगे। अब हार्ड ड्राइव को इसके साथ कनेक्ट करना है। जो हार्ड ड्राइव में भी एक डेटा कनेक्टर की जगह है और दूसरा पावर के लिए। डेटा केबल को हम इस जगह पे लगाएंगे और पावर को यहाँ पे। दोनों कनेक्शन हो गए। अब हम हार्ड ड्राइव को नीचे बेस पे रख के इसके बाद स्क्रू लगाएंगे। डीवीआर के साथ हार्ड ड्राइव इंस्टॉलेशन के लिए स्क्रू होते हैं। ये आप देख सकते हैं 4 स्क्रू इसके साथ होते हैं जो कि हार्ड ड्राइव को बेस पे लगाने के लिए हैं। अब हम बैक साइड पे जाएंगे
और हार्ड ड्राइव में स्क्रू फिट करेंगे। देखिए आप, ये जगह सेट हुई, स्क्रू लगाते हैं।